अगर आप भी कंटेंट क्रिएटर बनना चाहते हैं और साउंड इफ़ेक्ट और मीम्स की प्रॉब्लम आती है तो ये वीडियो पूरा प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा। तो चलो वीडियो को पूरा देख लो और समझ लो। पहले ये सुन लो, अभी मजा आएगा ना। यही सुनो, सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। सारी सुन लो और फिर ये मीम देखो। सर क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। अरे सर क्या पूरा प्रोसेस बता दूंगा कैसे डाउनलोड करना है। बस मेरे चैनल पे जाके मेरी ये वाली वीडियो पूरी वॉच कर लेना, पूरा प्रोसेस समझ में आ जाएगा। और ऐसे वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब